हे वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू सेट अलार्म, यानी कि इस फ़ोन में अलार्म कैसे सेट करें। अलार्म सेट करने के लिए सबसे पहले क्लॉक एप्लीकेशन को ढूंढना होगा, जो कि Xiaomi का सिस्टम ऐप में से एक है। क्लॉक एप्लीकेशन का लोगो इस तरह का दिखता है। नेक्स्ट इसे ओपन करना है। क्लॉक एप्लीकेशन को खोलते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। पहले से ही यहाँ पे तीनों अलग अलग टाइम का अलार्म बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाएगा। अपना टाइम के हिसाब से अलार्म सेट करने के लिए प्लस आइकन पर क्लिक करना है। मान के चलिए मैं सुबह 6 बजे 30 मिनट पे अलार्म सेट करना चाहता हूँ। यहाँ से 6 AM चूज़ करना है। नेक्स्ट 30 मिनट चूज़ कर लेंगे। रिंगटोन में जाके अपना पसंदीदा रिंगटोन को चूज़ कर सकते हैं। रिपीट ऑप्शन से हम वंस, डेली, मंडे टू फ्राइडे और कस्टम डेट को चूज़ कर लेंगे। लेवल में जाके आप किस पर्पस इस अलार्म को सेट करना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। नेक्स्ट राइट टॉप कॉर्नर टिक आइकन पर क्लिक करके अलार्म सेट कर दीजिए। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में अलार्म सेट हो गया है। अगर यहाँ से किसी भी अलार्म को आप डिलीट करना चाहते हैं तो उसे सिलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं। अलार्म के अंदर कुछ एडिशनल सेटिंग्स करने के लिए यहाँ पे 3 डॉट सेटिंग्स में जाना है। यहाँ से आप सिस्टम टाइम, अलार्म रिंगटोन वॉल्यूम वगैरह चेंज कर सकते हैं। ऑटो साइलेंस से अलार्म कितना समय तक बाजेगा, 5 मिनट या 10 मिनट, वो चूज़ कर लेंगे। एडिशनल अलार्म सेटिंग्स में स्नूज पर क्लिक करके टाइम इंटरवल सेट कर सकते हैं। मतलब सुबह जब अलार्म बजेगा तब आपके सामने 2 ऑप्शन आएगा, स्नूज फॉर 10 मिनट और स्वाइप अप टू टर्न ऑफ। नीचे से स्वाइप करने से अलार्म बंद हो जाएगा। अगर हम स्नूज पर क्लिक करेंगे तो अगले 3 बार 10 मिनट के बाद वापस अलार्म बजते रहेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना फ़ोन में अलार्म सेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हो कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।